पिछले 2 साल में किचन में मैंने जो भी टाइम स्पेंड किया है, अपने बेटे कनन के लिए कुछ ख़ास बनाने के लिए ही किया है। लेकिन आज कनन के दादू के लिए ये चटपटा गाजर, मूली और मिर्च का अचार बनाने जा रही हूँ। मेरे फादर इन लॉ को मिर्च के अचार के सिवा कोई अचार पसंद नहीं आता। चाहे आप कितने अच्छे से बना लो घर पे या कहीं बाहर से मंगा लो, लेकिन उनकी प्रेफ़रेंस हमेशा ही मिर्च का अचार होता है। तो लास्ट 15 दिन पहले जब मैंने आँवले का अचार बनाया और उनको डिनर में सर्व किया, उन्होंने खा तो लिया लेकिन कुछ कहा नहीं। लेकिन वेरी नेक्स्ट मॉर्निंग उन्होंने इस आँवले के अचार की ना तारीफ़ करी। कहने लगे, "कहीं से मँगवाया है क्या? अच्छा था।" मैंने कहा, "डैडू मैंने खुद बनाया है।" तो उसी से हिम्मत मिली मुझे और मैंने फिर से उनके लिए गाजर, मूली और ये मिर्च का अचार बनाना शुरू कर दिया। आई होप उनको ये पसंद आए और वो फिर से तारीफ़ करें।